वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों आज हमारे पास बुलेट बाइक आ रखी थी, तो उसमें सेल की प्रॉब्लम थी। जब हम सेल मारते थे इसमें सेल की आवाज़ आती थी जैसे कोई गरारी फंसती है, उस टाइप में। इसको खोल के देखते हैं क्या प्रॉब्लम है। जब हम इसका क्लच कवर खोलेंगे और आपको दिखाते हैं क्या दिक्कत है। ये इसका क्लच कवर खुल चुका है और इसको खोल के देखते हैं क्या प्रॉब्लम है। ये हमने इसका क्लच बाहर निकाल लिया। इसका बेरिंग चेक करते हैं क्या प्रॉब्लम बेरिंग में। देखो दोस्तों, इसका जो है सेल्फ बेरिंग टूटा हुआ है। देखो सारी गोली बाहर निकल रही है। तो हम इसका बेरिंग डालेंगे। ये इसका बेरिंग है सेल्फ का, इन गरारों के बीच में फिट होता है ये। अब हम इसको फिट करते हैं और आपको सेल्फ मार के दिखाएंगे। इसको फिट करके दिखाएंगे आपको, फिर इसकी आवाज़ सुनाते हैं आपको। हमने फिट कर दिया है। तो उसका तो सर्विसिंग कर रखा ना, किसका? बाइक का सर्विसिंग करवाया था मैंने। जी जी, हमारी गाड़ी की आवाज़ ओके हो गई है। आपको